जो कृषि बिल काला कानून लाए हैं उनके विरोध में आज झारखंड मुक्ति मोर्चा के बैनर तले हम लोग जेएमएम के कार्यकर्ता के नाते आज चक्का जाम किए अपने क्षेत्र इलाका में राजमहल और तलजारी प्रखंड के मुख्य पथ पर। और ये मोदी सरकार के बेबस होकर ये काला कानून वापस लेना पड़ेगा, और नहीं तो हम लोग आज फिर भी पुनः और चक्का जाम करेंगे। माननीय हेमंत सोरेन के आदेश जब जब होगा चक्का जाम करने का हम लोग करेंगे। जेएमएम के कार्यकर्ता तत्पर है आंदोलन करने के लिए।